ਗੱਲਾਂ ਗੋਰੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟੋਏ ਅਸੀਂ ਮਰ ਗਏ ਨਹੀਂ ਹੋਏ ਹੋਏ ਗੱਲਾਂ ਗੋਰੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟੋਏ ਅਸੀਂ ਮਰ ਗਏ ਨਹੀਂ ਹੋਏ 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 ਦਹਾਈ ਪੈ ਗਈ ਉਹ ਕੁੜੀ ਕੱਢ ਕੇ ਕਾਲ ਜਾ ਉਹ ਕੁੜੀ ਕੱਢ ਕੇ ਕਾਲ ਜਾ ਲੈ ਗਈ ਉਹ ਕੁੜੀ ਕੱਢ ਕੇ ਕਾਲ ਜਾ ਉਹ ਕੁੜੀ ਕੱਢ ਕੇ ਕਾਲ ਜਾ ਲੈ ਗਈ ਉਹ ਗੱਲਾਂ ਗੋਰੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟੋਏ ਅਸੀਂ ਮਰ ਗਏ ਨਹੀਂ ਹੋਏ ਹੋਏ ਚੜ੍ਹਦੀ ਜਵਾਨੀ ਤੇਰੀ ਚੁੰਨੀ ਅਸਮਾਨੀ ਗੋਰੇ ਮੁਖੜੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤਿਲ ਕਾਲਾ ਅਜ ਸੋਹਣੀਏ ਰਕਾਨੇ ਹੋਏ ਰੂਪ ਦੇ ਦੀਵਾਨੇ ਤੇਰੇ ਨਾਮ ਦੀ ਫੇਰ ਦੇ ਮਾਲਾ ਨੀ ਤੇਰਾ ਨਖਰਾ ਨੀ ਹੋਏ ਹੋਏ ਨੀ ਜੱਗੋਂ ਵੱਖਰਾ ਨੀ ਹੋਏ ਹੋਏ ਨੀ ਤੇਰਾ ਨਖਰਾ ਨੀ ਹੋਏ ਹੋਏ ਨੀ ਜੱਗੋਂ ਵੱਖਰਾ ਨੀ ਹੋਏ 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 ਦਹਾਈ ਪੈ ਗਈ ਉਹ ਕੁੜੀ ਕੱਢ ਕੇ ਕਾਲ ਜਾ ਕੱਢ ਕੇ ਕਾਲ ਜਾ ਲੈ ਗਈ ਉਹ ਕੁੜੀ ਕੱਢ ਕੇ ਕਾਲ ਜਾ ਹੈ ਕੁੜੀ ਕੱਢ ਕੇ ਕਾਲ ਜਾ ਲੈ ਗਈ ਉਹ ਗੱਲਾਂ ਗੋਰੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟੋਏ ਅਸੀਂ ਮਰ ਗਏ ਨੀ ਹੋਏ ਹੋਏ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਥੈਂਕ ਯੂ ਹਰਭਜਨ ਸੁਬਹ ਸਵੇਰੇ ਮੈਂ ਆਪਕਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਮੱਚ ਵਾਂਸ ਅਗੇਨ ਫਾਰ ਹੈਵਿੰਗ ਮੀ ਔਨ ਸੁਬਹ ਸਵੇਰੇ ਔਰ ਆਪਕੇ ਤਮਾਮ ਦਰਸ਼ਕੋਂ ਕੋ ਮੇਰੀ ਨਮਸਕਾਰ ਹਰਭਜਨ ਹੁਸਨ ਜਵਾਨੀ ਮਾਲਾਮਾਲ ਕਮਾਲ ਕਾ ਗਾਣਾ ਹੈ ਕੈਸੇ ਬਣਾ ਇਹ ਗਾਣਾ ਐਕਚੁਅਲੀ ਇਹ ਗਾਣਾ ਹਮਾਰੇ ਜੋ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਹੈ ਜੈਦੇਵ ਜੀ ਔਰ ਮੇਰੇ ਰਾਈਟਰ ਹੈ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਬਾਬੂ ਸਿੰਘ ਮਾਨ ਬਾਬੂ ਸਿੰਘ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਤੋ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇੱਕ ਮਿਕਸ ਐਲਬਮ ਕੀ ਸੀ ਪੰਜਾਬ ਕੇ ਸਭੀ ਸਿੰਗਰਸ ਕੀ ਔਰ ਉਸਮੇ ਇੱਕ ਗਾਣਾ ਮੇਰਾ ਵੀ ਥਾ ਅੱਛਾ ਉਸ ਟਾਈਮ ਇਹ ਗਾਣਾ ਹਮਨੇ ਰਿਕਾਰਡ ਕੀਆ ਉਸ ਐਲਬਮ ਕੇ ਲੀਏ ਲੇਕਿਨ ਜੋ ਹਮਾਰੇ ਟੀ ਸੀਰੀਜ਼ ਕੇ ਹੈ ਭੂਸ਼ਨ ਜੀ ਭੂਸ਼ਨ ਕੁਮਾਰ ਤੋ ਭੂਸ਼ਨ ਜੀ ਨੇ ਗਾਣਾ ਸੁਣਾ ਔਰ ਉਨਕੋ ਇਤਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਸੰਦ ਆਇਆ ਔਰ ਬੋਲੇ ਕਿ ਯਾਰ ਇਹ ਮੇਰੀ ਫਿਲਮ ਪਾਪਾ ਦੀ ਗ੍ਰੇਟ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਮੈਨੇ ਉਸਮੇ ਡਾਲਨਾ ਹੈ ਇਹ ਗਾਣਾ ਕਬ ਰਿਕਾਰਡ ਹੋਇਆ ਥਾ ਆਪਕਾ ਰਿਕਾਰਡ ਹੋਇਆ ਥਾ ਇਹ ਅਕਟੂਬਰ ਨਵੰਬਰ ਮੇਂ ਅੱਛਾ ਜੀ ਔਰ ਤਬ ਮਤਲਬ ਉਸ ਟਾਈਮ ਹਮਨੇ ਫਿਲਮ ਕੇ ਲੀਏ ਨਹੀਂ ਬਣਾਇਆ ਥਾ ਔਰ ਯਾ ਸੋਚਾ ਨਹੀਂ ਥਾ ਕਿ ਫਿਲਮ ਮੇਂ ਇਹ ਗਾਣਾ ਜਾਏਗਾ ਪਰ ਫਿਲਮ ਮੇਂ ਬਾਅਦ ਮੇਂ ਡਾਲਾ ਇਹ ਗਾਣਾ ਯਾ ਪਹਿਲੇ ਬਾਅਦ ਮੇਂ ਜੀ ਬਾਅਦ ਮੇਂ ਡਾਲਾ ਤੋ ਆਪਨੇ ਇਸ ਫਿਲਮ ਮੇਂ ਹਰਭਜਨ ਮਤਲਬ ਆਪ ਹੈ ਫਿਲਮ ਮੇਂ ਐਸਾ ਕਿਉਂ ਪਲੇਬੈਕ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕੀਆ ਯਾ ਇਹ ਦਲੇਰ ਕੇ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਟ੍ਰੈਂਡ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਫਿਲਮ ਮੇਂ ਖੁਦ ਗਾਣਾ ਗਾਏਗੇ ਪਰਦੇ ਪਰ ਨਜ਼ਰ ਆਏਗੇ ਪਰਦੇ ਪਰ ਨਜ਼ਰ ਆਏਗੇ ਇੱਕ ਤੋਂ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਕਿ ਹੋਏ ਹੋਏ ਜਾਂ ਜਿਤਨੀ ਵੀ ਮੈਨੇ ਇੱਕ ਦੋ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਕੀ ਹੈ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਮੇਰੇ ਸੁਣਨੇ ਵਾਲੇ ਹੈ ਮੇਰੇ ਫੈਨਸ ਹੈ ਉਹ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਦੇਖਣਾ ਪਸੰਦ ਕਰੇਗੇ ਪਰਦੇ ਸ਼ਕਲ ਬੁਰੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਉਸ ਪੇ ਤਾਂ ਹਮ ਮਾਨ ਲੈਂਦੇ ਦੂਸਰਾ ਪਲੇਬੈਕ ਕੇ ਲੀਏ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰਾ ਜੋ ਵੋਇਸ ਆ ਵੋ ਕਿਸੀ ਪਰਟੀਕੁਲਰ ਐਕਟਰ ਕੋ ਸ਼ਾਇਦ ਸੂਟ ਨਾ ਕਰੇ ਅੱਛਾ ਹਾਂਜੀ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਸਟੇਜ ਕਾ ਆਰਟਿਸਟ ਹੂੰ ਜੀ ਤੋ ਇਸ ਲਈ ਗਾਣਾ ਹਮਾਰੇ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸਰਸ ਨੇ ਡਾਇਰੈਕਟਰਸ ਨੇ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਅਗਰ ਗਾਣਾ ਹਰਭਜਨ ਵੀ ਪਿਕਚਰਾਈਜ਼ ਕਰੇ ਤੋ ਵੋ ਔਰ ਵੀ ਅੱਛਾ ਲੱਗੇਗਾ ਅੱਛਾ ਤੋ ਵਾਕਈ ਅੱਛਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੈ ਵੈਸੇ ਥੈਂਕ ਯੂ ਔਰ ਵੋ ਗਾਣਾ ਹਮ ਸੁਣਨਾ ਚਾਹਾਂਗੇ ਹੁਸਨ ਜਵਾਨੀ ਮਾਲ ਜੀ ਐਬਸੋਲੂਟਲੀ ਆਪ ਸਾਹਮਣੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸੁਣਾ ਦਿੱਤਾ ਅਰੇ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਹੁਸਨ ਜਵਾਨੀ ਮਾਲੋਮਾਲ ਐ ਤੇਰੀ ਮਤਵਾਲੀ ਚਾ ਹੁਸਨ ਜਵਾਨੀ ਮਾਲੋਮਾਲ ਐ ਤੇਰੀ ਮਤਵਾਲੀ ਚਾਲ ਵੇਲੇ ਬੈਠ ਬਣਾਈਏ ਵੇਲੇ ਬੈਠ ਬਣਾਈਏ ਐ ਕੈਸੀ ਰੱਬ ਨੇ ਕਰੀ ਕਮਾਲ ਹੁਸਨ ਜਵਾਨੀ ਮਾਲੋਮਾਲ ਐ ਤੇਰੀ ਮਤਵਾਲੀ ਚਾਲ ਮਰ ਗਏ ਨੀ ਮਤਵਾਲੀ ਚਾਲ ਸੋ ਰੱਬ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਸੋਹਣੀ ਲੱਗਦੀ ਸੱਚ ਪੁੱਛੋ ਦਿਲ ਖੋਣੀ ਲੱਗਦੀ ਮਰ ਜਾਣੀ ਮਨਮੋਣੀ ਲੱਗਦੀ ਉਹ ਮਰ ਜਾਣੀ ਹਾਏ ਮਰ ਜਾਣੀ ਮਨਮੋਣੀ ਲੱਗਦੀ ਉਹ ਉਮਰ 17-18 ਸਾਲ ਹੁਸਨ ਜਵਾਨੀ ਮਾਲੋਮਾਲ ਐ ਤੇਰੀ ਮਤਵਾਲੀ ਚਾਲ ਟੁੱਟ ਗਈ ਨੀ ਮਤਵਾਲੀ ਚਾਲ ਐ ਤੇਰੀ ਮਤਵਾਲੀ ਚਾਲ जो जिस टाइप की मेरी वॉइस है वो प्ले बैक में सूट नहीं करेगी अच्छा
मेरी सोच है ये जी। बाकी कल के बारे में क्या कह सकता हूँ, एक दो और फिल्में हैं जिसमें मेरा गाना है और वो मेरे पे पिक्चराइज किया गया है अभी। अच्छा। राजकमर जी जी वन ऑफ द बेस्ट डायरेक्टर्स इन बॉम्बे, उनकी फिल्म आ रही है फर्ज। अच्छा। उसमें है गाना। तो ज्यादा फिल्में काफी की ऑफर्स हैं और आई एम सरप्राइज्ड कि फिल्मों में वैसे भी मेरे को अच्छा एक दो है हमारे प्रोड्यूसर जो लेना चाहते हैं, लेकिन फिल्मों में लेना चाहते हैं मतलब हीरो एक्टर हीरो यस क्या बात है, आई एम शॉक मायसेल्फ। लेकिन माय फर्स्ट लव इज जिसलिए मैंने कनाडा भी छोड़ा वो है गायकी और मैं एज ए सिंगर ही रहना चाहता हूँ। पर हीरो लेकिन भी बनना चाहते एक एक हीरो होने का हीरो एक वो, और जो गाने गाता हाँ मतलब रियली गाने गाता हाँ, हो कोई और नहीं। आई थिंक कि जो सिंगिंग है और जो स्टेज है लाइव वो ज्यादा मैं अच्छा कर पाऊंगा, शायद मैं एक्टिंग ना कर पाऊँ या आई डोंट नो। अच्छा तो मे बी इन फ्यू इयर्स और समथिंग। अच्छा। अभी गाने पे मैं पक्की तरह पैर जमाना चाहता हूँ। तो आपके जो हिट पहला एल्बम जो रहा और अभी भी ये पापा थी ग्रेट का जो म्यूजिक है उसे जयदेव साहब ने उसका म्यूजिक कंपोज किया है, तो जयदेव साहब के म्यूजिक में क्या बात है जो इतने सारे गाने हिट हो जाते हैं? सबसे बड़ी बात ये है कि जयदेव जी को जो हमारे पंजाबी के बोल है गाने के बोल है जी उनकी समझ है हाँ। और जयदेव जी काफी बाहर भी गए हैं और पंजाब में भी काफी उनका लिंक है जिसमें से जो पंजाब की मतलब गाना चाहे पॉप में है जैसा भी हो जो भाषा में जो लैंग्वेज में गाया जा रहा है वहाँ की मट्टी की खुशबू आनी चाहिए गाने में एकदम। और जयदेव जी इस चीज को समझते हैं सबसे पहली जो बड़ी बात है मेरे हिसाब से, इसलिए उनका गाना बनाया हुआ एक गांव वाले आदमी को भी अच्छा लगता है और एक मेट्रोपॉलिटन सिटी का जो श्रोता है उसको भी अच्छा लगता है आई थिंक। और दूसरा है कि हमारा सेम एज ग्रुप है और अच्छी ट्यूनिंग है हमारी वेवलेंथ सेम है जो आप कहना चाहते हैं वो अपने म्यूजिक कंपोज करके आप आपके लिए बना देते हैं तैयार कर देते हैं ऐसा भी वो कर देते हैं क्योंकि मेरा जो स्केल है जो मेरा गाने का स्टाइल है उसको बहुत अच्छी तरह समझते हैं वो। और दूसरा ये कि हम जब इकट्ठे होते हैं कुछ ना कुछ सोचता दिमाग में चलता रहता है सोचते रहते हैं। हरभजन आपका अपना गाया हुआ और जयदेव का कंपोज हुए जो गाने हैं उनमें आपको सबसे अच्छा कौन सा लगता है? पर्सनली जो है एल्बम में एक गाना था लोरियां वो मेरे को बहुत अच्छा लगता उसी की गुजारिश विदाउट म्यूजिक कुछ बोल मैं आपको सुनाता हूँ वो पर्सनली मेरे को बहुत पसंद है कि ओना बच्चियां दा जीना लोक मरन जिन्ना दिया मावां रोंदे बाल न्याणियां हथों हाय टुकड़े खोले कामा पल पल बाद माए आए तेरी याद माए जिथे असी सारे कदे हुंदे साया बाद माए पुत्र वे आए ना तू पुत्र वे आए ना तू तियां हथी तोरियां किथे गईयां मां साडे हिस्से दियां लोरियां किथे गईयां मां साडे हिस्से दियां लोरियां। क्या बात है बहुत खूबसूरत बहुत। हरभजन बहुत दिन हो गए आपकी पहली एल्बम को आए हुए ये बताइए दूसरी कब आ रही है? पहले तो मेरी इच्छा थी कि नई सदी की जो फर्स्ट बैसाखी है उसके टाइम नई एल्बम आए जी। वैसे मई 25, 1999 को वे हुए आई थी और साल के बाद लेकिन अभी मेरा छोटा ब्रदर है गुरसेवक मान और ही इज अ वेरी गुड सिंगर। आपके परिवार में सब गाना गाते हैं? नहीं सभी तो नहीं गाते सभी बाकी तो वैसे हमारा जो है जद्दी काम है वो खेती बाड़ी है लेकिन सभी ब्रदर्स से बाहर रहते हैं कैनेडा में। छोटा ब्रदर इज अ कमर्शियल पायलट लेकिन सेम टाइम उसको गाने का भी शौक है। अच्छा। और
ever since मैंने professional singing शुरू की है he's been with me on the stage he plays keyboards with me अच्छा and he's a very good singer I even say कि he's a better singer than me क्या बात है तो he's वो खुद अपनी एक album कर रहा है जो February and March first week में release हो जाएगी जयदेव जी का music है और बाबू सिंह मान साहब के गाने हैं और T series में आ रही है अच्छा और हमें उम्मीद है आप हमें उनसे मिलाएंगे जरूर सुबह सवेरे की बैठक में जरूर आएंगे क्यों नहीं उसको खुशी होगी आपके प्रोग्राम में वो आए तो फिर मैं सोच रहा हूँ कि शायद मैं अपनी एल्बम दो तीन महीने चार महीने थोड़ा सा डिले कर दूँ अभी ये नया गाना चल रहा है हुसन जवानी मालूमाल इतना ज्यादा भी मैं चैनल पे नहीं आना चाहता कि लोग मेरे से फेड अप हो जाएं कि यार जो लगाओ यही दिखाई दे रहा है और इतना कम नहीं कि आप लोग भूल जाएं इसीलिए मैं सुबह सवेरे में जल्दी जल्दी आ गया पर आप एक बात बताएं ये नए एल्बम में आप कुछ अलग करने की कोशिश कर रहे हैं म्यूजिकली या ये भी भांगड़ा पंजाबी पॉप ही उसी जॉनर का म्यूजिक होगा जैसे मैंने ओए होए में भी कोशिश की कि जो मेरी रूट्स हैं मैं वो नहीं छोड़ना चाहता मेरी कोशिश है कि मैं हर एक एज ग्रुप को हर तरह के सुनने वालों को केटर करूं इसलिए ओए में मैंने चार डांसिंग गाने डाले आठ भी कर सकता था लेकिन जो पंजाब का एक टिपिकल गांव में रहने वाला श्रोता है वो ओए होए को भी पसंद करता है लेकिन जो हमारी वहां की वैल्यूज या ट्रेडिशन है पुराना वो भी मैं छोड़ना नहीं चाहता इसलिए मैंने उसमें एक फोक टिपिकल हीर रांझा गाया और लोरियां वाला गाना गाया जो फीलिंग्स की बातें हैं तो वो भी मैं बरकरार रखूंगा लेकिन थोड़ा सा इस टाइम शायद डांसिंग पांच छह गाने हो जाएं अच्छा तो क्योंकि जब ओए होए से पहले मैं गाता था मेरी एल्बम्स मेन मार्केट थी पंजाब में या कनाडा अमेरिका में तो अब है मार्केट थ्रू आउट इंडिया तो उस टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू नाल भी साउंड सब कुछ का ख्याल रखेंगे कि जो पंजाबी नहीं समझते उनको भी उससे मजा आए हरभजन अब हम आपसे गुजारिश करेंगे लाली लाल दुपट्टे वाली क्या बात है हो लड़की लाल दुपट्टे वाली सोनी शक्ल नजर मत वाली हो लड़की लाल दुपट्टे वाली सोनी शक्ल नजर मत वाली रखिया नाम कुड़ी दा लाली दिल ते जादू जा करके ओ लाली हाय लाली लाल दुपट्टा लेके बन गई लाल परी वर्गी लाली लाल दुपट्टा लेके बन गई लाल परी वर्गी